आज सुबह जल्दी उठकर नहा धोकर हो जाता हूँ तैयार। मुझे और दानिश भाई को करना था काम, बगैर देरी करे मैं और दानिश भाई जाते सीधा काम करने के लिए। कुछ काम निपटाने के बाद मैं और दानिश भाई निकल जाते किसी भाई से मिलने के लिए और फाइनली पकड़ लेता तुम्हारा भाई। बस पकड़ने के बाद तुम्हारा भाई निकल जाता है सीधा उस भाई से मिलने के लिए। फाइनली कुछ देर बाद भैया तार देना मुझे मेरी लोकेशन में, मैं निकल जाता हूँ सीधा पैदल। ये वो लोकेशन है जहाँ मुझे उस भाई से मिलना है। उस भाई से मिलने के बाद मैं निकल जाता हूँ सीधा अपनी लोकेशन पे जाने के लिए। पर उससे पहले तुम्हारा भाई आया सीधा होटल पे खाना खाने के लिए, और खाना वाना खाकर मैं आ जाता हूँ सीधा काम करने के लिए। और दानिश भाई लग जाते हैं काम करने के लिए, और जैसे ही मेरी नजर पड़ती है बाहर ही देर में बारिश पड़ने लग जाती है। जिस भाई ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। तुम्हारा